हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल राजवीर गोट फार्म पे। तो आज मैं तोतापुरी की ये बकरियां लेके आया हूँ, 40 बकरियों का लोट। आप देख रहे हो बहुत ही अच्छी नाइस क्वालिटी में माल दिख रहा होगा आपको। जिस किसी भाई को चाहिए तो मेरे स्क्रीन पे आप कॉन्टेक्ट नंबर है, वहाँ पे जाके आप कॉन्टेक्ट कर सकते हो। और भी जैसे किसी भाई को माल चाहिए, जैसे सिरोही, सोजत, तोतापुरी, बिटल, जमनापुरी, गुजरी, अजमेरी, बर्बरी, तो हमारे स्क्रीन नंबर कॉन्टेक्ट आपको मिल जाएंगे यूट्यूब पे। तो वहाँ पे जाके आप मेरे से संपर्क करें। और भी जैसे कोई भाई की डिमांड रहती है जैसे बर्बरी की, तो वो मैं ऑर्डर लाने पे आपके लिए ला दूंगा। 50 बकरी 60 बकरी जैसे ऑर्डर रहेगा तो मैं ला दूंगा। और जैसे आप मेरे चैनल पे नहीं हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि हमारी आने वाली वीडियो आप देख सकें। और ये देख रहे हो आप, ये इनका फार्म है अजमेर से 15 किलोमीटर दूर गांव बबाइचा में इनका फार्म है। बहुत ही अच्छी नाइस क्वालिटी में बकरियाँ पालते हैं। और ये दे देंगे आपको 330 रुपये किलो से। यह तोतापुरी फीमेल अभी लेटेस्ट में खड़ी है। आज की डेट है ये 16/8/2023 को खड़ी है अभी ये बकरियाँ लेटेस्ट में। ये वीडियो देख रहे हो आप, जिस किसी भाई को चाहिए तो आप कांटेक्ट करें। और मेरे चैनल पे नहीं हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि हमारी आने वाली वीडियो आप देख सके। ये बहुत ही अच्छी नाइस क्वालिटी में भी बकरियाँ है। देखो लाजवाब बकरियों का लोट लेके आया हूँ मैं। और इसमें दूध देने वाले भी है, 2 लीटर सुबह शाम दूध देती है बकरी है इसमें। और ऐसी कोई ये और प्रेग्नेंट भी फीमेल है इसमें, 10-15 बकरी प्रेग्नेंट फीमेल है। जिस किसी भाई को चाहिए तो वो कॉन्टेक्ट करे हमारे से। और इसमें छोटे बच्चे भी है 20 से 25 केजी के, वो भी किसी भाई की डिमांड रहती है तो मेरे से कॉन्टेक्ट करे। चलो धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में। तब तक लाइक सब्सक्राइब कमेंट। ओके दोस्तों, मेरे चैनल पे नहीं है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब